खींचे यार हिरन। अरे इन सब का खींचो एक का सीन खींच दो यार। ये बढ़िया लग रहा है। पापा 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 यहाँ पे शेर कहाँ है? पापा आगे जाके लो। इतने बड़े बड़े साले का सीन कैसा है? आधा छोटा आधा बड़ा। साले के सामने सीन आधा छोटा आधा बड़ा है। हाँ कट गया लगता है। पापा फोटो खींचो। ये इधर से लेते हैं इनकी। ये नहीं उसका खींचना वो अच्छा है यार। अंदर जा सकते हैं।